हेलो एवरीवन, मैं हूं गरिमा। वेलकम बैक टू मॉम्स मैजिक। मौसम बदलते ही हमारे घर के मेंबर्स और मोस्टली छोटे बच्चे बहुत ही जल्दी सर्दी, खांसी, फ्लू या किसी भी वायरल के शिकार हो जाते हैं, क्योंकि उनमें इम्यूनिटी पावर कम होती है। ऐसे में किसी भी बीमारी का इन पर खतरा ज़्यादा होता है। आयुर्वेद में भी किसी भी रोग के उपचार से ज़्यादा इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाकर उसके बचाव पर जोर दिया गया है। तो किसी भी वायरस या फ्लू से बचने के लिए हम किस तरह से घरेलू उपचार करें ताकि हम पूरी तरह से किसी भी संक्रमण से बचे रहें। तो इम्यूनिटी पावर बढ़ाने वाले काढ़े की रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। आई होप आपको पसंद आएगी। तो चलिए काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए लिया है मैंने एक पैन, उस पर मैंने 1 गिलास पानी गर्म होने को रख दिया है। जब पानी में बॉयल आना शुरू हो जाएगा उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर 1 चम्मच ग्रेटेड अदरक। 1 चम्मच मैंने ग्रेट किया हुआ अदरक डाल दिया और उसके बाद मैंने डाला है 1/4 टीस्पून दालचीनी का। इसे मैंने पीस के रखा था तो मैंने डाल दिया। अगर आपके पास में साबुत हो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे अब हमें मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से पकाना है। एटलीस्ट 3 मिनट्स तक आपको पकाना पड़ेगा, जब तक कि हमारा ये जो 1 गिलास का पानी है वो हाफ गिलास ना हो जाए, क्योंकि इसका जो अदरक का जो फ्लेवर होता है इम्यूनिटी पावर बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और दालचीनी भी हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक है, बहुत हेल्पफुल है। ये देखिए, ये पानी लगभग आधा हो चुका है इसका। अब फ्लेम बंद करके इसे हम एक कप में छान लेंगे। आप इस काढ़े को सुबह और शाम पी सकते हैं। ये देखिए, मैंने 1 कप में से छान लिया है। अब इसमें मैं हाफ टी स्पून हनी शहद का मिला दूँगी। और बस इस काढ़े को आप जब भी आपको पीना हो, सुबह या शाम, तो आप इसे ताज़ा बनाएं और बस सिप सिप करके पी लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं इसमें तुलसी की पत्तियां भी ऐड करना तो आप इसमें तुलसी की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। इस काढ़े को आप सुबह और शाम दोनों टाइम ताज़ा बना करके ही पीजिए, ताकि आपकी इम्यूनिटी पावर और ज़्यादा इम्प्रूव हो और ज़्यादा बूस्ट हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए, अवेयरनेस फैलाइए, ताकि कोई भी आपके फैमिली मेम्बर्स किसी भी वायरस या फ्लू का शिकार ना हो सके। अब मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।